Bilingual, rather. Okay, so इससे पहले कि मैं शुरू करूं, कैन समवन राइट इन द चैट बॉक्स व्हाट डू वी मीन बाय एनसीईआरटी? जब आप शब्द सुनते हैं एनसीईआरटी, तो आपके दिमाग में क्या आता है? लेट मी सी. देखो, मेरी अपनी टीम के लोग भी अगर लिखना चाहें ना, यू कैन राइट. सो माई क्वेश्चन टू ऑल पार्टिसिपेंट्स इज, वॉट इज द फर्स्ट वर्ड दैट कम्स टू योर माइंड वेन यू लिसन टू द टर्म एनसीईआरटी? ओके, जेके जी इज राइटिंग एनसीईआरटी बुक्स, टेक्स्ट बुक्स, लॉट्स ऑफ इंफॉर्मेशन बुक्स. ओके, एजुकेशनल रिसर्च बुक्स. Fine. Books, syllabus, pedagogy, NCERT books, trainings. Kuch urgent hai? International online courses, R&D in education, syllabus training and online courses. Okay, to govern the educational policies. Thank you so much. So this shows that all of us are wide awake. We are not sleeping post lunch and our brains are working fine. Very nice. So thank you for being with me. So basically, from the answers that are pouring in the chat box, I can gather that NCERT is primarily associated with the books and textbooks. And now few has associated NCERT with online courses and R&D also. And the latest is saying Apex Academic Authority of National Level books. Fine. You know, NCERT is an umbrella term which encompasses few institutions like RIs, Regional Institute of Education, and Pandit Sundarlal Sharma Central Institute of Vocational Education, which is located in Bhopal. And then NCERT also has National Institute of Education, and NCERT also has Central Institute of Education Technology. So both NIE and NCIT are in Delhi, from where we are right now connected with you all. Yes, Best Publisher Research Institute. Thank you so much, everyone. Now you can relax. No need to write more answers in the chat box. One of the answer also said about state textbook and state research organization. So just like NCERT is there at the national level, we do have State Educational Research and Training Councils. So they are working at the state levels, whereas NCERT works at the Pan India level. So now, let me start sharing my screen and let's focus on the topic. So I hope my screen is visible. Yes, ma'am, it's visible. Thank you. So the title is Accessible Digital Content. And what is the scope of accessible digital content? When we have our content which is accessible, when we have our content, jab hamari shikshan adhigam samagri aisi hoti hai ki wo sugamya hai, wo sulabh hai, वो हाई क्वालिटी की है, अच्छी गुणवत्ता वाली है, तो उसका रिजल्ट क्या है? उसका रिजल्ट होता है ड्रॉप आउट्स थोड़े कम हो जाते हैं स्कूल में, बिकॉज चिल्ड्रन फील एंगेज्ड विद द कंटेंट. चिल्ड्रन एंड टीचर्स बोथ, दे फील एंगेज्ड, दे फील इंटरेस्टेड इन द कंटेंट, एंड लैक ऑफ रिसोर्स भी फील नहीं होता, संसाधनों की कमी भी महसूस नहीं होती. देन अगर एक्सेसिबल डिजिटल कंटेंट हो, तो कंटेंट हो वो भी एक्सेसिबल और वो भी डिजिटल फॉर्मेट में, तो उसमें फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज्यादा हो जाती है. फ्लेक्सिबिलिटी इन द सेंस, आप आईसीटी सॉल्यूशन लेकर के अभी जो स्क्रीन पर आ रहा है, आप उसको ऑडियो फॉर्म में भी सुन सकते हैं. अच्छा, कितने लोगों को पता है कि अभी जिस जूम प्लेटफॉर्म से हम जुड़े हैं उसमें कैप्शनिंग का ऑप्शन भी होता है? You can raise your hand and let me see. You can raise your virtual hand.
ओके, काफी लोगों को पता है ना। सो क्लोज्ड कैप्शन क्या होता है? अभी जो मैं बोल रही हूँ, थैंक यू सो मच, अभी जो मैं बोल रही हूँ अगर कोई नहीं सुन पाए तो क्या होगा? क्लोज्ड कैप्शनिंग अगर आप ऑन करेंगे तो जो मैं बोल रही हूँ उसका टेक्स्ट फॉर्म भी आ जाएगा, बिल्कुल स्पीच टू टेक्स्ट के जैसे। सो अगर जो नहीं सुन सकता है वो वाला व्यक्ति, वो वाला बच्चा भी हमारी बातचीत में हमारे साथ संवाद स्थापित कर सकता है। लेकिन क्लोज्ड कैप्शनिंग अभी 100% एक्यूरेट नहीं है। अगर आप अभी भी ऑन करके देखेंगे तो मैं बोल कुछ रही हूँ और हो सकता है कई बार प्रोनंसिएशन की वजह से कुछ डिफरेंट वर्ड आए आपका लिखा हुआ। सो डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करने का संसाधन है एक्सेसिबल डिजिटल कंटेंट, और यह समावेशन को प्रमोट तो करता ही है, इंक्लूसिव एजुकेशन को प्रमोट करता है। नाउ सिंस वी हैव रीच्ड द टर्म इंक्लूजन, सो लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज इंक्लूसिव एजुकेशन। सो व्हाट इज इंक्लूसिव एजुकेशन? इंक्लूसिव एजुकेशन इज अ सिस्टम ऑफ एजुकेशन, एक ऐसी शिक्षा व्यवस्था जहां अक्षमता दिव्यांगता वाले और गैर अक्षमता दिव्यांगता वाले बच्चे एक साथ एक ही छत के नीचे एक ही कक्षा में एक ही तरह की पाठ्यचर्या एक ही तरह के पाठ्यक्रम से के साथ पढ़ते हैं, लेकिन जो भी उचित सहायता जो भी उचित उनकी उनको सहायता की जरूरत है थेरेपी की जरूरत है वो उन्हें हम देते हैं। सो इंक्लूसिव एजुकेशन इज अ सिस्टम वेयर इन चिल्ड्रन स्टूडेंट्स बोथ विद एंड विदाउट डिसेबिलिटीज learn together with appropriate support services. अब जब हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं तो आप लोगों के दिमाग में शायद सबसे पहले जो समूह उभरता है वो होता है अक्षमता या डिसेबिलिटीज वाला। तो क्या इंक्लूसिव एजुकेशन सिर्फ और सिर्फ डिसेबल्ड बच्चों के लिए ही लाभदायक है? शायद नहीं। जब हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात हैं तो आप में से जितने भी लोग न्यू एजुकेशन पॉलिसी से परिचित हैं वो जानते हैं पॉलिसी एनईपी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एनईपी 2020 ने इंक्लूसिव एजुकेशन को डिसेबिलिटी से बियॉन्ड ले जाकर के उसका दायरा विस्तृत किया है। अब हम इंक्लूसिव एजुकेशन को सिर्फ और सिर्फ विकलांगताओं या दिव्यांगताओं तक ही सीमित नहीं करते, बल्कि हम इसमें बात करते हैं SEDGs की। SEDGs क्या है? सोशियो इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज्ड ग्रुप्स, जो सामाजिक आर्थिक रूप से अलाभान्वित समूहों से संबंधित है, जिसमें सबसे पहला जो पहचान है वो है जेंडर आइडेंटिटीज की। और जेंडर आइडेंटिटीज क्या है? इसमें फीमेल और ट्रांसजेंडर इंडिविजुअल्स है। अब आप कहेंगे ट्रांसजेंडर इंडिविजुअल्स की क्या जरूरत है या ट्रांसजेंडर्स में कौन आते हैं? ट्रांसजेंडर्स LGBTQ उन इंडिविजुअल्स को भी पहचाना गया है NEP 2020 में, तभी बात की है जेंडर आइडेंटिटीज की। और इनके लिए हो सकता है आपको करिकुलम में बहुत ज्यादा बदलाव न करना पड़े, लेकिन बहुत सारी सुविधाएं आपको थोड़ा सा संवेदनशील होकर के सोचना पड़ेगा। से फॉर एग्जांपल वॉशरूम्स, मेल फीमेल वॉशरूम्स, डिसेबल फ्रेंडली वॉशरूम्स तो होते ही हैं, लेकिन क्या ही अच्छा हो कि हम ट्रांसजेंडर्स के लिए भी एक डेडिकेटेड वॉशरूम जैसी सुविधा का के बारे में थोड़ा सोचें और देखें कि हम इसे कैसे उपलब्ध करा सकते हैं। सेकेंड पहचान है, दूसरा समूह जो SEDGs में आता है वो है सोशियो कल्चरल आइडेंटिटीज का। ये आपकी और मेरी बहुत जानी पहचानी सी समूह है। क्या समूह है? जिसमें शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब OBCs और माइनॉरिटीज के लोग आते हैं या उनसे उन परिवेश से संबंधित बच्चे आते हैं हमारी शालाओं में। तीसरा समूह है जियोग्राफिक आइडेंटिटीज का। जियोग्राफिक मतलब भौगोलिक परिस्थितियों वाली। और इसमें कौन से बच्चे आते हैं? इसमें ऐसे बच्चे आते हैं जो हिली टेरेन से हों, छोटे शहरों से हों, छोटे गांव से हों, दूर दराज के क्षेत्रों से हों, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट से हों या लो परफॉर्मिंग डिस्ट्रिक्ट्स के लोग भी बच्चे भी इसमें शामिल हैं। चौथा समूह है
सामाजिक आर्थिक स्थितियों वाला। इसमें माइग्रेंट कम्युनिटीज, ऐसे बच्चे जिनके परिवारों की आय, कुल आय बहुत कम है, बहुत वल्नरेबल सिचुएशंस में जो बच्चे हैं, ऐसे बच्चे जो खुद चाइल्ड ट्रैफिकिंग का शिकार है या उनकी मदर या पेरेंट चाइल्ड ट्रैफिकिंग का शिकार हैं, ये बच्चे शामिल हैं, या वो शहरी क्षेत्र में, हेलो, हाँ ठीक है, थैंक यू, सॉरी अबाउट दैट। सो हाँ, आई वॉज टेलिंग कि ऐसे बच्चे भी इसमें आते हैं जो शहरी क्षेत्रों में अक्सर हमें सड़कों पर भीख मांगते दिखते हैं या अकेले घूमते हुए दिखते हैं। अर्बन पुअर, वो भी इस समूह में आते हैं, चौथे समूह में, जो SDGs NEP 2020 में पहचाने गए हैं। और पांचवा समूह है 21 अक्षमता, थोड़ी देर बाद जो आए हैं आगंतुक उनको कह रहे हैं कि थोड़ी देर बाद बात कर लेंगे। पांचवा समूह है 21 कैटेगरीज ऑफ डिसेबिलिटीज रिकॉग्नाइज्ड इन RPWD एक्ट 2016। सो ये पांच समूहों से जो बच्चे आते हैं, अब मुझे नहीं लगता इन समूहों के अलावा कोई भी ऐसा समूह होगा या कोई ऐसा कैटेगरी है जिसको हमने छोड़ दिया है जो SDGs में आनी चाहिए। सोच के देखिएगा, और अगर आपको लगता है कि कोई और ऐसा बच्चा है जो जिसको समावेशी शिक्षा की जरूरत है, जिसके लिए कंटेंट को एक्सेसिबल करने की जरूरत है और वो छूट गया है, यू आर मोर देन वेलकम टू गिव मी द सजेशन। सो ये इन समूहों को समावेशी शिक्षा के दायरे में लाने की बात बहुत बहुत जोर शोर से राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में कही गई है। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति में ये भी कहा गया है कि हम CWSN विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को कैसे हम सहायता दे सकते हैं, रेगुलर स्कूल्स के माध्यम से दे सकते हैं ताकि वो पड़ोस के विद्यालय में दाखिला लें और अपना शिक्षा वहां से पूरी करें। देन इनेबलिंग मैकेनिज्म क्या, जो सपोर्ट चाहिए उनको वो सपोर्ट दे दी जाए। फिर असिस्टिव डिवाइसेस एंड ओरिएंटेशन टू पेरेंट्स, सहायक उपकरण दिए जाए और उनके प्रयोग के बारे में बच्चों के अभिभावकों को बताया जाए। अगर ये तीनों चीजें ना हो सके, नहीं संभव है नेबरहुड स्कूल्स में, रेगुलर स्कूल्स में, तो आप अल्टरनेटिव स्कूल्स की भी बात कर सकते हैं, जिसमें होम स्कूलिंग की बात होती है, जिसमें NIOS की बात होती है, ओपन स्कूलिंग की बात होती है। और इन सब के लिए संवेदनशील तो आपको और मुझे शिक्षक होने के नाते होना होगा, तो प्री सर्विस इन सर्विस टीचर ट्रेनिंग में भी इस पर फोकस किया जाए। और अगर ये सब ना हो तब हम जाकर के स्पेशल स्कूल्स की बात करेंगे। और एक्सेसिबल ई कंटेंट क्या है, क्योंकि हमारा फोकस अभी ई कंटेंट पर है और उसको एक्सेसिबल बनाने पर है। तो सुबह से जो भी सेशंस अभी सत्र हुए हैं, आपने पहचान ही लिया होगा, पता लग ही गया होगा कि ई कंटेंट होता है ऐसा कंटेंट जो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से हम जिस तक पहुंचते हैं, जैसे कि PDF फॉर्म में हो गया, फ्लिप बुक की फॉर्म में हो गया, EPUB की फॉर्म में हो गया, ये सब हमारे ई कंटेंट है। ठीक है, ऑडियो भी फॉर्म में, वीडियो भी फॉर्म में, ये सब ई कंटेंट है। अब इनको जब हम एक्सेसिबल बनाते हैं तो उस कंटेंट की क्या विशेषताएं हैं? उस कंटेंट की विशेषता यह है कि वो कंटेंट मुझे वही अवसर देता है कि मैं उस कंटेंट के साथ उसी तरह से संवाद स्थापित कर सकूं जैसे कि कोई एक गैर अक्षमता वाला व्यक्ति करता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए मैं देख नहीं सकती, तो अगर मैं नहीं देख सकती और मेरे सामने आप कोई वीडियो दिखा रहे हैं क्लास में, तो उस वीडियो के साथ अगर ऑडियो डिस्क्रिप्शन भी होगी दृश्यों की, संवाद तो खैर सुन ही सकते हैं, तो मैं भी देख नहीं सकने के बावजूद भी उससे सेम इंटरेक्शन, सेम एंगेजमेंट रहेगा मेरा, तो फिर वो एक्सेसिबल ई कंटेंट है। कि मैं गैर अक्षमता वाले व्यक्तियों, विद्यार्थियों के बराबर उस कंटेंट के साथ संलिप्त हो सकती हूँ। और दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, एक्सेसिबल ई कंटेंट मुझे समान रूप से पूर्ण स्वतंत्रता देता है कि मैं स्वतंत्र रूप से उसके साथ
अपना ज्ञानवर्धन या सेवाएं ले सकूं। तीसरा, मुझे सरलता से उसका इस्तेमाल करने की सहूलियत होती है, कंपैरेबल ईज। अब एक काम ये करते हैं, ये जो आपके सामने एग्जाम्पल आ रहा है, ये मेरी एनसीईआरटी की ही क्लास बुक, क्लास की जो 1 की टेक्स्ट बुक है मैथमेटिक, उसका एक पेज है। अब आप लोग अपने आप को मान लीजिए कि आप किसी क्लास में पढ़ा रहे हैं, तो बताइए जरा, और ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं, तो इस पेज को किस तरह से उस ऑनलाइन क्लास में ट्रांजेक्ट करेंगे जिसमें एक ब्लाइंड बच्चा भी है। आप चैट में अपने आंसर्स दे सकते हैं या बहुत ब्रीफली अपने आप को अनम्यूट कर सकते हैं। राजेंद्र शर्मा जी, सॉरी, पीपीटी को मैं प्रेजेंटेशन मोड में नहीं डाल सकती, मेरा सिस्टम हैंग हो जाता है। थ्रू ऑडियो वॉइस से, वेरी गुड। पर सर और मैडम, जब आप कहते हैं ऑडियो से या वॉइस से, तो एक बात बताइए, आपने तो कह दिया इसको ऑडियो और वॉइस से करना है, पर सभी लोग तो आपके जैसे समझदार नहीं होंगे ना, तो मुझे तो एक प्रोग्राम रिकॉर्ड करना पड़ेगा, तो वो रिकॉर्डिंग के लिए ऑडियो स्क्रिप्ट तो आप मुझे देंगे, वो ऑडियो स्क्रिप्ट में मैं कैसे कराऊं? क्योंकि मेरा आर्टिस्ट तो कहेगा कि मैडम मैं तो इसको पढ़ दूंगा कि निशान लगाओ कौन सा बड़ा है, उसके बाद क्या वो पिक्चर कैसे पढ़ेगा? थोड़ा इस पर विचार करें, ऐप, टच, ब्रेल, पिक्चर डिस्क्रिप्शन इज मैंडेटरी, ठीक है, बाय कॉलिंग द नेम्स ऑफ द इमेजेस, ठीक है, चलिए मैं आपकी बात को मानते हुए, नरेटर ऐप, राइनो इज बिग, डॉग इज स्मॉल, वी कैन यूज वॉइस ऑफ एनिमल्स, ओके, नाउ लेट मी सी, आप लोगों ने कहा एनिमल्स के नाम ले लो, चलिए यही प्रश्न करते हैं आपसे, बताइए कौन सा बड़ा है, हिप्पो की डॉग, और हिप्पो की आवाज ये होती है, डॉग की आवाज ये होती है, आप बता पाएंगे? शायद नहीं, है ना, तो इसमें क्या और ऐड करना पड़ेगा, सोचिए थोड़ा, आते हैं इस पर बाद में, 5 मिनट बाद आते हैं इस पर। अच्छा, हम गाइडलाइंस को, हम ई कंट, सॉरी गाइडलाइंस नहीं, हम ई कंटेंट को सुगम्य कैसे बनाएंगे, एक्सेसिबल कैसे बनाएंगे, तो इसके लिए एनसीईआरटी ने एमओई के साथ, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ मिलकर गाइडलाइंस फॉर डेवलपमेंट ऑफ ई कंटेंट फॉर चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटीज बनाया है, जिसका कवर पेज आपको मेरी पीपीटी में राइट हैंड साइड पे दिख रहा है। दिस इज अवेलेबल फ्री ऑफ कॉस्ट ऑन सीआईटी एज वेल एज एमओई की वेबसाइट पर, आप इसको जरूर पढ़ें, क्योंकि वैलिडिक्ट्री में जब आप अपने स्टेट प्लान्स बनाएंगे, बताएंगे, और शायद आप सैंपल भी दिखाएंगे, तो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू लिसनिंग कि आप कैसे अपना जो कंटेंट है उसको एक्सेसिबल बनाएंगे। सुरेंद्र पाल सिंह जी, आप कह रहे हैं कि एनिमल टॉयज से, टेक्टाइल टॉयज से, लेकिन सर एक बात बताइए, ऑनलाइन क्लासेस में मैं टेक्टाइल टॉयज और ब्रेल कैसे इस्तेमाल करूंगी, सोचिए जरा इस बात पर। और इसी बीच में हम देखते हैं कि एक्सेसिबल हमें किस किस चीज को करना है, हमें वेब पोर्टल को एक्सेसिबल करना है, हमें डिजिटल वर्ल्ड को एक्सेसिबल करना है, हमें मटेरियल को भी एक्सेसिबल करना है। अच्छा, ई कंटेंट गाइडलाइंस जिसकी अभी मैंने बात की, वो क्या रिकमेंड करती है? वो रिकमेंड करती है कि सभी वेबसाइट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गाइडलाइंस फॉर वेब एक्सेसिबिलिटी GIGW के कंप्लायंट हो, और वो ये भी एनकरेज करती हैं कि टीचर्स, एक्सपर्ट्स, इंडिविजुअल और ऑर्गेनाइजेशन दीक्षा पर विद्यादान के थ्रू अपना कंटेंट अपलोड करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग उसका फायदा उठा सके। फिर ऐसी क्या रिकमेंडेशंस हैं कि हम ई कंटेंट कैसे डेवलप करें, तो ये एक बहुत, जिसको मैं कहती हूँ, सामान्य बोध, कॉमन सेंस से भरी हुई अप्रोच है कि जो भी टेक्स्ट हो वो लॉजिकल रीडिंग ऑर्डर में हो, कि पहले सरल फिर कठिन। बीएड में भी हमने यही सीखा है, और हम यही सिखाते भी हैं ना प्री सर्विस और इन सर्विस में, तो वही अप्रोच यहाँ भी फॉलो करनी है। हमें कंप्लीट नेविगेशन प्रोवाइड करना है, मीनिंगफुल स्ट्रक्चर देना है, इमेज डिस्क्रिप्शन जो आप लोग भी कह रहे हैं, पेज नंबर्स भी होना चाहिए, लैंग्वेज पहले से ही डिफाइन कर दें कि अमेरिकन इंग्लिश यूज करनी है कि
ब्रिटिश इंग्लिश यूज करनी है और हिंदी भी यूज करना है तो कौन से फॉन्ट में यूज करना है ताकि मात्राएं इधर उधर ना हो। प्रेफरेबली तो यूनिकोड करना चाहिए हमें। अगर मैथ्स को लिख रहे हैं तो ब्रेल में लिख रहे हैं तो मैथ ML यूज करने, और ऑल्टरनेटिव मीडिया एक्सेस के बारे में जरूर सोचें, और कंटेंट को हो जितना जहां तक संभव हो वहां तक आप इंटरेक्टिव जरूर बनाएं। आप लोगों ने बहुत सुना होगा एक्सेसिबल ई कंटेंट की जब भी बात होती है तो हम डेजी की बात करते हैं। डेजी क्या है? डेजी इज नथिंग बट डिजिटल एक्सेसिबल इंफॉर्मेशन सिस्टम। ये ओपन स्टैंडर्ड है जिसको नेशनल इंफॉर्मेशन स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन NISO ने बनाया है। एंड डेजी क्यों इतना पॉपुलर और वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेड है? बिकॉज जिस तरह से आप और मैं प्रिंटेड किताब उठा करके पढ़ते हैं तो हम किसी भी पेज किसी भी पैराग्राफ पे पहुंच सकते हैं, डेजी मुझे ऑडियो फॉर्मेट में ये फ्लेक्सिबिलिटी देती है। अभी भी अगर आप कोई CD या पेन ड्राइव से कुछ गाने सुनते हैं तो हम क्या करते हैं, सपोज मुझे एक पर्टिकुलर गाने की दो पर्टिकुलर लाइनें सुननी है तो मैं फॉरवर्ड बैकवर्ड रिवर्स करके देखूंगी। डेजी मुझे ये सहूलियत देती है कि मैं जिस लाइन पर जहां जिस शब्द को सुनना चाहूं जिस पेज पर मैं उसको नेविगेट कर पाऊं आसानी से। ये सहूलियत मुझे दूसरे ऑडियो फॉर्मेट में इतनी लचीलापन नहीं मिलता। अब डेजी और ऑडियो बुक्स में अगर मैं कंपैरिजन करूं तो डेजी एक ही CD में पूरी किताब आ जाती है, लेकिन अगर रेगुलर हमारी ऑडियो रिकॉर्डिंग है तो हमें बहुत सारी CD का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। और अभी इसकी बाकी तो अंतर अभी मैंने आपको बताया ही कि बुक मार्क्स हम डेजी में लगा सकते हैं, ऑडियो बुक्स में हम नहीं लगा सकते हैं। डेजी की जो डिवाइस है वो याद रखती है कि आपने कहाँ तक आखिरी बार सुना था। ऑडियो बुक्स में ऐसी कोई सुविधा हमारे पास नहीं होती है ना, और नेविगेशन का ईज भी है। अब एक्सेसिबल डिजिटल कंटेंट के बारे में क्या हम सिर्फ बात ही करेंगे या इसका कोई सैंपल हमारे पास उपलब्ध है? जी बिल्कुल, हमारे पास इसका एक सैंपल उपलब्ध है। जरा सा मैं स्टॉक शेयर करूंगी और मैं फिर से शेयर स्क्रीन करके आई गो टू माय कहां जाना है, मुझे जाना है गूगल पर। सो लेट मी गो टू गूगल। अच्छा, सबको मेरी ये गूगल वाली स्क्रीन दिख रही है? कोई हाँ ना में तो बोलेगा तो मुझे समझ में आएगा। यस मैम, इट्स विजिबल, दिख रहा है मैम। ग्रेट। सो अब क्योंकि दीक्षा ने ऑर्गेनाइज किया है ये ट्रेनिंग प्रोग्राम, सो एवरीबॉडी मस्ट बी फेमिलियर विद दीक्षा, और आप लोगों ने निष्ठा के कोर्सेज तो किए ही होंगे दीक्षा पर। सो आई एम एट diksha.gov.in। अब यहाँ पर अगर मैं एक्सप्लोर दीक्षा करती हूँ तो मेरे पास ये आता है। मैंने चूज किया CBSE NCERT, मीडियम मैंने इंग्लिश किया, क्लास 1 चूज किया, और फिर मैंने सब्जेक्ट का ड्रॉप डाउन से इंग्लिश चूज किया। जब मैं इंग्लिश चूज करती हूँ तो राइट हैंड साइड पर मेरे पास दो टेक्स्ट बुक्स का ऑप्शन आता है, एक मैरीगोल्ड का और एक रेनड्रॉप का। लेट मी क्लिक ऑन मैरीगोल्ड। जब मैं मैरीगोल्ड पे क्लिक करती हूँ तो लेफ्ट हैंड साइड पर एक विंडो ओपन हो जाती है और राइट हैंड साइड पर एक टेबल ऑफ कंटेंट आ जाती है, जिसमें अगर आप देखेंगे तो ई टेक्स्ट बुक है, देन एक्सप्लेनेशन कंटेंट है, उसमें हैप्पी चाइल्ड आ रहा है बार बार, है ना। तो ये डिफरेंट टाइप ऑफ इंफोग्राफिक्स भी हैं, इसमें PDF भी होगा, फ्लिप बुक भी होगा। सो लेट मी स्क्रॉल इट डाउन। फिर इसमें प्रैक्टिस आइटम्स तक भी देखिए हम पहुंच गए, देन मल्टीपल चॉइस, शॉर्ट आंसर, हैप्पी चाइल्ड। सो ये डिफरेंट टाइप के प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको मिलेंगे अगर आप क्लिक करेंगे, बट आई एम नॉट लुकिंग फॉर दिस, आई एम जस्ट ट्राइंग टू शो यू द एग्जाम्पल ऑफ एक्सेसिबल ई कंटेंट विच CIT NCERT हैज प्रिपेयर्ड। सो फिर इसमें लर्निंग रिसोर्सेज की भी बात है, एक्टिविटीज हैं, एक्सप्लेनेशन वीडियोज हैं। देन बट मैं क्या ढूंढ रही हूँ, मैं ढूंढ रही हूँ एक नीला हाथ, और वो नीला हाथ कहाँ मिलेगा मुझे, ये देखिए ये आ गया यहाँ पर, साइन लैंग्वेज वीडियोज एंड दिस इज द ब्लू हैंड। लेट मी क्लिक ऑन दिस। जैसे ही मैंने इस पे क्लिक किया
अब ये म्यूजिक शुरू हो गया, लेकिन ये म्यूजिक कहाँ प्ले हो रहा है? ये ऊपर इस विंडो में. Three little pigs. Listen and enjoy this story. Once there were three little pigs. Zoto, Bono, Afko. So this is an example of what? Accessible e-content. अब इस ई कंटेंट में ऐसा क्या है? जिन भी लोगों ने हाथ खड़े किए हैं वर्चुअल हैंड, वो हैंड्स डाउन कर लें. थैंक यू. अगर कुछ नहीं पूछना या कहना है तो इस एक्सेसिबल ई कंटेंट में ये चीजें हैं कि इसमें ऑडियो भी है, साइन लैंग्वेज भी है और टेक्स्ट भी है. सो अगर आपको और मुझे साइन लैंग्वेज नहीं भी आती है तो भी मैं इस एक्सेसिबल ई कंटेंट के साथ एंगेज कर सकती हूं, राइट? अभी तक किसी को कुछ पूछना है? कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं. हां जी मैम, प्लीज मैम, प्लीज टेल अस मोर अबाउट द कैप्शनिंग, हाउ वी कैन यूज कैप्शनिंग, क्लोज्ड कैप्शनिंग. यस, ओके. बहुत ही आसान है. क्लोज्ड कैप्शनिंग आप कैसे इस्तेमाल करेंगे? देखिए, मैं भी आप ही के साथ कर रही हूं. आप मोर पे जाइए, नीचे तीन डॉट्स होंगे आपके बॉटम में, जूम में. नहीं आ रहा है. नहीं आ रहा है? करके देखिए, ढूंढिए जहां पे आपका म्यूट, स्टार्ट वीडियो, सिक्योरिटी, शेयर स्क्रीन, एप्स, वहीं पर मोर का भी एक ऑप्शन है. आप मोर में जाते हैं तो वहां पर आप कैप्शंस पे क्लिक करिए. कैप्शंस पे क्लिक करते ही आपको स्पीकिंग लैंग्वेजेस में ऑप्शन दिखाई देते हैं. इसलिए मैंने इंग्लिश पर क्लिक किया. ठीक है, माइक ऑन बंद कर लें. फिर व्यू फुल ट्रांसक्रिप्ट और कैप्शन सेटिंग्स. तो लेट मी क्लिक ऑन व्यू फुल ट्रांसक्रिप्ट. तो अब मैं जो भी बोलूंगी. मैम आपका स्क्रीन नहीं आ रहा है. मेरा क्या ना, मेरा स्क्रीन तो आएगा ही नहीं क्योंकि मैंने स्क्रीन शेयर किया ही नहीं है. मैं तो आपको बता रही हूं कि कैसे करना है. मोर पर जाकर के सिर्फ कैप्शन ही तो ऑन करना है. मैम, इसके अंदर बहुत से लोगों को ये फंक्शन जो है शेयर के अंदर दिखाई देगा, कैप्शन वाला. ओके. कुछ मोबाइल्स पे ये शेयर में दिखाई दे रहा है. ठीक है. शेयर के अंदर जहाँ व्हाइट बोर्ड के और बाकी सारे ऑप्शंस है वहीं पर ये कैप्शनिंग वाला ऑप्शन है. बिल्कुल ठीक. तो आप एक दूसरे से जरूर सीखें, टी टाइम का सदुपयोग इस तरह से करें. अब क्योंकि मुझे अपने ही वॉइस के कैप्शन दिखाई दे रहे हैं तो मैं बंद कर रही हूँ अपनी स्क्रीन पर. तो ये ठीक है. चलिए ठीक है जी. सो बैक टू हमारा वो पीपीटी का पेज जो अधूरा रह गया था, और उसके साथ ही मैं शेयर स्क्रीन करके आपको प्रिया द एक्सेसिबिलिटी वॉरियर दिखाना चाह रही हूं, अगर दिख जाए तो. पर मेरा कंप्यूटर भी ना बहुत जल्दी नाराज हो जाता है, तो मुझे अपनी ही पीपीटी नहीं दिख रही है. तो लेट मी सी, कुछ और करते हैं. तो शेयर तो मैं नहीं कर पाऊंगी, करने ही नहीं दे रहा है मुझे मेरी पीपीटी शेयर. मैम एक दो क्वेरी है चैट बॉक्स में, तो क्या हम एंड में ले लें? मैंने नहीं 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 अभी ले लीजिए, बिकॉज आई एम गोइंग टू फिनिश दिस सेशन इन मे बी 10 मिनट्स और सो. बताइए. ओके. ये पंजाब से रुपिंदर सर है, ये पूछ रहे हैं कि हाउ वी विल टीच ब्लाइंड स्टूडेंट्स ऑनलाइन. ब्लाइंड स्टूडेंट्स को ऑनलाइन पढ़ाने के लिए तो सबसे सरल है, जितना वॉइस का इस्तेमाल करें उतना बेटर है, है ना? जितना ज्यादा आप वॉइस मॉड्यूलेशन का इस्तेमाल करेंगे उतना ही आपके लिए बेटर है. और उसके लिए आपको बस ये ध्यान में रखना है
कि जो भी आपकी स्क्रीन पर विजुअल मोड में आ रहा है आप उसको वर्बल डिस्क्रिप्शन जरूर दें। जैसे कि वो पेज याद है जिसका मैं आपसे पूछ रही थी आप कैसे ट्रांजेक्ट करेंगे, तो सबसे पहले मुझे शुरू करना पड़ेगा इस पेज में चार प्रश्न हैं, अगर वहां पर चार प्रश्न हैं तो हर एक प्रश्न में दो चित्र दिए हुए हैं, हर चित्र में दो चीजें हैं, तो मैंने क्या किया मैंने डिस्क्राइब कर दिया क्या क्या चीज है, और हर प्रश्न में आपको बताना है या तो बड़ा कौन सा है या छोटा कौन सा है। अब पहला प्रश्न में दो चित्र हैं, एक चित्र में हिप्पोपोटामस है, हिप्पोपोटामस मार्शी लैंड में या ऐसी जगह पे रहना पसंद करता है जहां कीचड़ हो, और हिप्पोपोटामस की आवाज ये होती है, आप ऑडियो डाल दें, और हिप्पोपोटामस का जो आकार है वो आपसे बड़ा है, शायद उसकी लंबाई आपके बराबर की है। दूसरे चित्र में छोटा कुत्ते का बच्चा है, कुत्ते के बच्चे की आवाज ये होती है और ये हमारे अपने घर और स्कूल के आसपास हमें दिख जाता है, और कुत्ते की जो लंबाई है वो शायद आपके घुटने तक आएगा, तो बताइए बड़ा कौन है। अब मैंने क्या किया, मैंने पिक्चर डिस्क्रिप्शन दे दिया, मैंने आवाज सुना दी, और मैंने साथ ही साथ प्रश्न का उत्तर भी नहीं दिया। इस तरीके से हमें ऑडियो स्क्रिप्टिंग पर काम करना होगा। जी गुलशन, कोई और प्रश्न है तो ले लेते हैं। यस मैम। मैम एक उत्तराखंड से एक क्वेश्चन है, डेजी की डिवाइस कहाँ अवेलेबल हो पाएगी, और हाँ सेम दूसरे अमित सर ने भी यही पूछा है कि हाउ कैन वी गेट डेजी एप्लीकेशन। देखो डेजी एक सॉफ्टवेयर है जो कि आपको गूगल पर उसका फ्री वर्जन मिल जाएगा, लेकिन जहां तक डिवाइस की बात है, और आप तो उत्तराखंड में हैं, NIVH देहरादून चले जाइए ना, पास की पास है, आपको लाइव डेमो हो जाएगा। जी कोई और प्रश्न है? मैम चेक कर रही हूँ मैं चैट बॉक्स, अभी तो कोई क्वेश्चन नजर नहीं आ रहा है, अगर किसी की कोई क्वेरी है तो आप प्लीज टाइप कर दीजिए चैट बॉक्स में। हाँ, डेफ ब्लाइंड चाइल्ड कैसे लर्निंग करेंगे, जो डेफ भी है और जो ब्लाइंड भी है, उसके लिए तो फिर आपको टेक्टाइल साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल करना पड़ेगा। टेक्टाइल साइन लैंग्वेज क्या, वो साइन लैंग्वेज जिसको आप छू करके भी महसूस कर सकें, उस तरह से करना होगा। बट नेचर इज वेरी काइंड, इतनी सीवियर डिसेबिलिटी वाले बच्चे बहुत ही रेयर होते हैं, बहुत ज्यादा नहीं होते, इनका प्रिविलेंस नहीं होता। ASL का मतलब है नहीं, टेक्टाइल साइन लैंग्वेज का मतलब अमेरिकन साइन लैंग्वेज नहीं है, टेक्टाइल साइन लैंग्वेज का मतलब है, थोड़ा गूगल कर लीजिए, थोड़ा होमवर्क क्लास वर्क आप भी करिए, बच्चों से भी एक्सपेक्ट करते हैं ना, अपने स्टूडेंट से भी। हाँ जी रूही सुल्ताना जी को अनम्यूट कर दें। आलोक जी ये निरंजना मैम को और रूही मैम को प्लीज अनम्यूट कर दीजिए। यस मैम, आई हैव गिवन द राइट्स टू अनम्यूट, थैंक यू। एंड दिनेश सर को भी कर दीजिए। हाँ, ये रूही जी का लास्ट क्वेरी है जो हम ले रहे हैं, उसके बाद फिर देन आई विल हैव टू लीव। मैम सिर्फ ये बात कहना चाहूंगी, जो आप बोल रही हैं वो मेरे फोन पे टेक्स्ट आ रहा है, पर वो टेक्स्ट ऐसा तो नहीं आ रहा होगा ना कि बिल्कुल वही जो मैं बोल रही हूँ वही आ रहा है, कुछ अर्थ का अनर्थ भी हो रहा होगा। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ क्योंकि वो अब सॉफ्टवेयर है, उसको मेरा प्रोनंसिएशन समझ नहीं आ रहा। सही बात है, लेकिन मेरे फोन पे ये कैसे आ रहा है ना, क्योंकि मैंने शायद कैप्शनिंग मेरी ऑफ नहीं हुई होगी। उसी वजह से हो रहा होगा। ठीक है चलिए, एक और छोटा सा टास्क दे रही हूँ, अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप पर अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट एज है, कौन सा सॉफ्टवेयर, माइक्रोसॉफ्ट एज, तो कोई भी PDF यूज करें और कोशिश करें उसे टेक्स्ट टू स्पीच मोड में कन्वर्ट करने की। ठीक है, विद दिस thank you everyone and looking forward to seeing you all in valedictory with very well prepared state plans with some input some action towards accessibility of content. Over to team CIT, thank you very much. Aur agar koi questions abhi bhi reh gaye ho to aap please note down kar le,
and then share with me for later on. Thank you. Thank you, everyone. Happy learning. Thank you so much, ma'am. It was really an insightful session. आपने बहुत सारे doubts जो हैं वो clear करे regarding the inclusive education. और I hope जितने भी participants हमारे साथ हैं उन सब के लिए ये काफी fruitful रहेगा ये session. बहुत बहुत धन्यवाद मैम आपका. और अब मैं invite करना चाहूँगी डॉक्टर मोनी.